नमस्कार। पुष्पांजलि आयुर्वेदा हेल्थ केयर सेंटर के नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज क्योंकि शीतलहर चल रही है, सर्दी का समय है, तो हर घर में एक सबसे बड़ी जो समस्या होती है, चाहे बुजुर्ग हैं, चाहे बच्चे हैं, चाहे जवान लोग हैं, यंग लोग हैं, उन सबके साथ सबसे बड़ी जो समस्या आज की डेट में देखने को मिल रही है, वो मिल रही है एलर्जिक खांसी। सुबह के टाइम खांसी का होते रहना, कभी ठीक हो जाना, कभी नहीं होना, नाक बहना, छींके आते रहना, उसी के साथ सिर दर्द पैदा हो जाना, अलग अलग तरह की दवाइयाँ खा के आदमी परेशान हो जाता है। बट ये खांसी चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है, क्योंकि ये सर्दी की ऋतु है। सर्दी के सीज़न में शीत बढ़ने के कारण ऐसा होता रहता है। और हमारी सबकी इम्यूनिटी, जैसा आप लोग जानते हैं कि इम्यूनिटी हमारी बहुत वीक हो गई है। तो दोस्तों, ऐसा क्या हम आयुर्वेद में घरेलू उपाय कर सकते हैं जो रामबाण की तरह काम करता हो? तो मेरे अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस में मैंने ये पाया है कि यदि कोई भी व्यक्ति हल्दी, जैसे हल्दी गांठ वाली हल्दी, हम पीली हल्दी ले लें और उसे पिसवा लें, और पिसवाने के बाद यदि उसको हम थोड़ा सा घी डाल के उसको रोस्ट कर लें, और रोस्ट करने के बाद उसको एक एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए। उसमें से आप 1/4 चम्मच, यानी कि छोटी चाय वाला चम्मच, इतनी मात्रा में सुबह और शाम गुनगुने दूध के साथ अगर लेते हैं तो ये एलर्जी से होने वाली जो खांसी है, इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं और धीरे धीरे ये खांसी कम होने लग जाती है। मित्रों, एक बहुत अच्छा और जो घरेलू उपाय है जो 100% काम करता है, जिससे खांसी में बहुत आराम आता है, चाहे वो सूखी खांसी है, गीली खांसी है, चाहे वो एलर्जी कॉफ है, वो है आप सौंठ, काली मिर्च और पिपली, जिसे छोटी पिपली, जिसे मगा भी कहते हैं। तो सौंठ, काली मिर्च, पिपली को आप पीस लीजिए, पीस के पाउडर बना लीजिए, और उस पाउडर का आप आधा चम्मच ले लीजिए, और उसमें करीब करीब 1/4 चम्मच आप उसमें मुलेठी मिला लीजिए। अब ये जो मात्रा तैयार हुई, इसमें आप 100 ग्राम गुड़ लेके उसमें ये सारा मिक्स कर लीजिए, और उसको मिक्स करके छोटी छोटी गोलियां बना लीजिए, या उसको ऐसे ही चटनी की तरह रख लीजिए। यदि आपने गोलियां बनाई हैं तो छोटे जो वाइट जो छोटा चना होता है, उतने साइज़ की गोलियां बना लीजिए, और दिन में आप ये गोलियां 2 से 6 गोलियां, 2 गोलियां एक टाइम में, या फिर 2-2 गोली करके 3 बार, 4 बार, 5 बार, 6 बार, या एक एक गोली 3-4 बार आप कभी भी चूस सकते हैं। और अगर आपने चटनी बनाया है तो उस चटनी को 1/4 चम्मच आप दिन में 3 बार, 4 बार उसको थोड़ा थोड़ा लेके चाटते रहेंगे, तो इस एलर्जी से होने वाली खांसी में, चाहे वो सूखी खांसी है, चाहे वो प्रोडक्टिव यानी गीली खांसी है, आपको बहुत आराम आएगा। मित्रों, ये जो उपाय हैं, मेरी इतने समय की क्लिनिकल प्रैक्टिस में मैंने ये पाया है, बहुत ही अच्छे उपाय हैं, और इन उपायों को छोटे बच्चे से लेकर बूढ़ा आदमी कोई भी कर सकता है। तो मित्रों, इसको आप ज़रूर प्रयोग करें और अपनी एलर्जी से होने वाली खांसी या किसी भी प्रकार की खांसी से आराम पाएं। नमस्कार।